अस्सलाम वालेकुम दोस्त, उम्मीद करना तुम सारे वीर भरा ठीक ठाक अल्लाह ताला दे रहमत करम और फजल दे अल दा ब्लॉग करने जी स्टार्ट। इस टाइम मैं शॉप ते मैं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया तो इस टाइम बजदा पे 2 का टाइम है। ठीक है, 2 बजे मैं व्लॉग स्टार्ट कर रहा। तो जिन्हें न्यू मैंबर आए हुए उन्हें अगर रिक्वेस्ट की जाएगी वीडियो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दो, नाल चैनल में सबसक्राइब जरूर करो। तो अज नाल तुहानू मैं अपनी जी शॉप है उस शॉप की इंशाअल्लाह लजिम कुछ वैराइटीज़ तुहानू इंशाअल्लाह चेक कराना। फ्रिज चेक कराना, एक इन्वर्टर फ्रिज है, ठीक है ना। तो इंशाअल्लाह तुहानू चेक कराने। तो मॉडल नंबर तुहाडे नाल शेयर करने, मॉडल नंबर ओहदा की इंशाअल्लाह लजिम मॉडल नंबर भी तुहानू दसने। तो जी जनाब इस टाइम जी मेरे को फ्रिज है, ठीक है, वो मौजूद है 306 GD इन्वर्टर। ठीक हो गया, GD मसलन शीशा शीशा है, ठीक है। GD इन्वर्टर का मतलब बिजली कम खाने वाली। तो अगर अदा मॉडल नंबर की गल की जाए 306 ID R 306 ID R, ठीक हो गया ना। यह मॉडल नंबर एदा हूँ यदि तुहानू विचों क्वालिटी वगैरह दसनी है। सब नाल पहले तो इनू विचों चेक करो, विचले खाने दा सब नाल इस साइड ते उत्ते 2 खाने बाद चो है एक थले, मसलन एक उत्ते ते एक थले। तुसी कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, कुल्फी वगैरह कोई चीज़ जी खराब हो सके। सब नाल हेठला जिहा खाना आ गया, यह बर्फ़ वास्ते, इत्थे तुसी बर्फ़ वगैरह रख सकते हो। इत्थे तुसी अपनी जरूरत के तहत दूसरी चीज़ां रख सकते हो। यार मैं अक्सर कुछ कस्टमर वेखे भी, तो अक्सर कुछ कस्टमर सानू कहते भी कहते भाई जी यह शीशा है ना जल्दी कर जान। जी जनाब यह हल्का शीशा नहीं होंदा, बहुत ज़्यादा मजबूत शीशा होंदा। हल्का शीशा नहीं होंदा, बहुत ज़्यादा मजबूत होंदा। तो बेशक तुसी झकना नहीं। पहली गल तो अगर वो थोड़े ना तोड़ो तो टुटदी है, इस तरह हाई मत टुटदा नहीं शीशा, जिन्ना मर्जी वजन होई है। ठीक हो गया, बाकी आ चेक करो शीशे का वजन, मेरे हाथ का वजन काफ़ी सारा, मैं फुल वजन पाए दा, कोई परवाह नहीं इनू। दूसरा शीशा आ गया जी मजबूत बेहतरीन। उहदे नाल जनाब बाद चो असीं तुहानू पहले फ्रंट डोर अदा खोलिया, उप्पर वाला हिस्सा थल्लड़ा हिस्सा खोलिया, एहदे विच सानू मिली है 1 2 3 खाने मिले हुए, 3 खाने मिले हुए एहदे विच। जो ए वे सामने अक्सर कुछ करने होंगे या सोचने होंगे और एक ही चीज़ यकीन ए सामने जनाब टर्बो फैन है। टर्बो फैन का मतलब तुसी कोई भी चीज़ वो जी रखते हो ना, ताड़ी चीज़ खराब नहीं हो सकती। ठीक हो गया, तो बाकी चेक करो यह जिहा खाना है, सब्जी वास्ते तुसी यूज़ कर सकते हो, फ्रूट वास्ते यूज़ कर सकते हो। तो तुसी कोई चीज़ दूध वगैरह खाने वगैरह मसन चीज़ां रख सकते हो, कोई इशू नहीं होंदा। बाकी बहुत ज़्यादा प्यारी फ्रिज है, अगर किसी ने लेनी हो रब्ता कर लिया जी, थल्ले नंबर मैंशन किया जाएगा इंशाल्लाह। 306 ID R, ठीक है, ID R चेक करो जी। मैं उम्मीद मैनू तुहानू वीडियो पसंद आएगी। अगर इन्वर्टर का तुहानू फंक्शन है वगैरह मैं दसदा। इन्वर्टर यार दूसरी मसलन फ्रिज ना उन्ना बहुत ज़्यादा घट बिजली यूज़ करती है। जिथे समझ लो मिसाल के तौर पर यार एक फ्रिज उन्हें 100 रुपये की बिजली सादी है जी, इन्वर्टर तो बगैर वो 100 रुपये की बिजली खाती है। जो इन्वर्टर है वो 10 20 रुपये 30 रुपये 40 रुपये घट बिजली यूज़ करेगी। ठीक हो गया, तो कोई इन्ना खास फर्क नहीं होंदा, मामूली जिहा फर्क होंदा है। तो बाकी मैं उम्मीद करना तुहानू वीडियो जरूर पसंद आई होएगी। वीडियो अगर ज़्यादा पसंद आई होएगी वीडियो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दो, नाल चैनल में सबसक्राइब जरूर करो ताकि नहीं तो नहीं आने वाली वीडियो तुहाडे तक ईजीली पहुंच सके। मैं तुहाडा अपना भरा काशिफ, पिंडू। अल्लाह हाफिज़, मिलने नेक्स्ट व्लॉग दे नाल।